तो अपने ड्यूक 390 के भैया के पास हवा नहीं है। अब आपको लोगों को परिचय करा रहा था कि आपका हवा नहीं है, आपका हवा नहीं है मतलब गाड़ी का हवा नहीं है ये क्या है? व्हाट इज इट? व्हाट इज दिस? दिस इज नॉट फेयर आई वोंट एग्री विद दैट मैं ओवरटेक करने नहीं देगा इसको। आजा भैया, घुसाओ भैया उसको। यस इसका कंटेंट सुबह सुबह पंचर पंचर के साथ चलो, पंचर की नेल आप यहाँ पे सही सलामत रहे देख पीछे देख, नंदी टायर्स एंड ट्यूब्स, ऊपर देवी पंचर शॉप। कुछ तो गड़बड़ दे यार। हाँ ये हाँ ऊपर टीवीएस, बाजू में आमरा, कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे। वाह क्या गुस्साए, क्या गुस्साए, क्या गुस्साए, वाह मैं क्या बोलूँ, क्या गुस्साए। तो पृथ्वी जी, हम लोग टिफ़िन के लिए रुक रहे हैं यहाँ पे, कुछ बोल सकते हैं आप? ठीक हिंदी रहा था फिर बात क्यों हम यहाँ नहीं करते? अरे वाह एटीट्यूड। व्लॉगिंग आई एम डूइंग इन हिंदी मैक्सिमम सो दैट द एंटायर इंडिया कैन सी। ब्रेकफास्ट स्टॉप। अरे for a second I thought he stopped sitting there. Is it recording? हाँ तो अभी स्टंट हो गया, अपने डाउनर से हवा क्या बोलते हैं वो फ्यूम्स या तेलुगु में इससे पोगोलो कमिंग। तो ब्रेकफास्ट ख़त्म, कुछ ज़्यादा दिखाने को था नहीं ब्रेकफास्ट में। बहुत लोग घेर चुके थे हम लोग को, देखा ना शशांक, बहुत लोग वो कुछ ना कुछ पूछ रहे थे, जो मुंह में वो सब पूछ रहे वो लोग, तो मेरे को उधर ब्लॉक करने का मन ही नहीं किया मेरे को। तो 50 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम बीदर फोर्ट, लेट्स सी इफ यू गोना गो फॉर टेंपल फर्स्ट और फोर्ट फर्स्ट। यही प्रॉब्लम है ट्रक वालों का, ना इंडिकेटर ना कुछ, बस आ गया रोड पे, हाँ दे डोंट केयर हु इज कमिंग बिहाइंड, आईना भी नहीं देखते वो लोग। अरे मस्त है रे, क्यूट सा छोटू मोटू सा ट्रैक्टर है वो, ट्रैक्टर भी नहीं बोलेंगे, अरे मेरा गाड़ी से छोटा है रे वो। वाह रास्ता सही है, रास्ता सही है, बाजू में ट्रीज भी सही है। आई वॉन्ट दिस, कम ऑन कर्व्स, कम ऑन। ओह स्लो, अरे इसकी तो अभी तो शुरू हुई है मेरा ये ले गड्ढा। ओके अम्मा क्या बास मार रहा था? पास मारा क्या तू पास मारा क्या तूने पास मारा? यहाँ तक हमारे 6 साल है, बोला था सुबह बाथरूम जाके आ। अरे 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 क्या हो क्या गया रास्ते को यार। अरे क्यूटी भाई, आई एम सो सॉरी, आई डिड नॉट एक्सपेक्ट दिस। ओ आ गया रास्ता, और इसके ओ माँ वेलकम टू बीदर फोर्ट बेबी। अरे बहुत बड़ा है रे, बड़ा छोटा मोटा होगा सोचा। वो एंटरिंग बीदर फोर्ट, एंटर होगा ये अपन।
हाँ अभी यहाँ से कहाँ जाना त्रिपुरा। सही है, बहुत बड़ा है रे। So basically I did not expect this to be this big. Shashank told me it's very small and chota and so Shashank, यस चाव की मात्रा, ती की मात्रा, या की मात्रा वो तेरा नाम है भाई। तेरा मेरे को पंचा देखेगा गाड़ी में, देखेगा तेरे को याद रख ले, मेरा 150 सीसी का गाड़ी है। है तो छोड़ के भाग जाएंगे। इसका नाम है गुम्बाद दरवाज़ा, गुम्बद दरवाज़ा, ठीक है। वो लवर्स पॉइंट है, वहाँ पे मत जाएगा। ऐसा है क्या? प्राइवेसी की क्या पॉइंट है? लवर्स पॉइंट बहुत हार्ड, बहुत हार्ड। दरवाज़ा देख एक बार। इतना बड़ा दरवाज़ा क्या करेंगे? अरे ये देख बीच में। नाइस। इंटरप्रिटेशन सेंटर। क्या हुआ? रंगीन महल किधर है? कौन सा ये वाला रंगीन महल है क्या? ये वाला हाँ ये रहा, बोर्ड भी है यहाँ पे। जी हाँ दोस्तों, ये अपना टाइप का महल है। नाम में रंगीन, जिंदगी में नमकीन। तू मीठा साले ना। अरे मेरे को कॉम्प्लीमेंट भी लिया, अरे मेरे को बोलता है मीठा है। दया कुछ तो गड़बड़ है यार। रंगीन महल, दरवाज़ा बंद दे रहे थे, इसको मालूम था कि हमारे से लोग आएंगे यहाँ पे। ये पूरा हिस्ट्री है इसके बारे में। चाहे तो पॉज करके पढ़ लो। चलो हाँ, खम्ब, सॉरी। सो दैट इज सोला खम्ब मॉस्क। सो ये रहा तरकाश महल, पता नहीं क्या है उसका मीनिंग। उतना चदवे ओपी का नहीं है मेरे को। सो दिस इज़ द एंड ऑफ द बीदर फोर्ट, बिकॉज अंदर हम लोग ज़्यादा कुछ निकाल नहीं पाए क्योंकि बहुत धूप था और ऊपर से ज़्यादा फोटोज उतारे हम लोग, पूरा अंदर से पूरा पसीना पसीना निकल गया। वो मंदिर में जाता हूँ भजन मतलब जो मुंह में वो बोल दिया मैंने। तो मैं आलू बोलूँगा। जी हाँ दोस्तों, बीदर का फोर्ट खत्म। लेडीज एंड जेंटलमैन, माय डियर ब्रदर्स एंड ओनली ब्रदर्स एंड गर्ल्स। ये ठीक है क्या? ये अच्छा है। इसके पहले क्या मंत्र पढ़ रहा था मैं। तो अच्छा, हाँ बीदर फोर्ट अच्छा है, लेकिन जहाँ जहाँ जाना चाहते हैं हम लोग वहाँ पे पूरा बंद है, राइट? Wherever we want to go, it's all closed. So for few photos and all stuff, it's good. And बाहर से view बहुत अच्छा है। There you go. चलो, we'll go to the temple and pack up. Right, folks, let's say goodbye to the Bidar Fort. Let's go. Bye. It is time for me to get on the Duke 390, baby. So cute this bike is. Oh.
नाइस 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 नाइस, इम्प्रेस्ड। अरे बहुत क्यूट है गाड़ी है, बहुत क्यूट है गाड़ी है ये, बहुत क्यूट है वाला, छोटा इतना इच्छा गाड़ी अरे मस्त है रे गाड़ी, छोटू मोटू। गोलू इसका नाम छोटू मोटू रखा है यूट्यूब चैनल है मेरा, सब्सक्राइब कर लो उसको हाँ भाई, हाँ द राउडी राइडर। हाँ अरे वो जरा कैमरा तो ना भूल गया मैं हमारा भी चैनल है, देखो बीदर डायरीज 09 राइडरिंग का, बीदर डायरीज 09, ठीक है भाई। वो गाड़ी उछाल के बनाता है, अल हम लोग नॉर्मल बनाते हैं मतलब लग रहा है। हाँ अभी शुरू किया, अभी 1000 हुए। अभी तुम लोग जैसे सपोर्ट किए तो और बढ़ेगा ना, ठीक है बीदर डायरी 09 बोले ना, हाँ चलो। जो हम लोग कर रहे हैं वो किसी को भी नहीं करना चाहिए। रॉन्ग रूट में हर दूसरा क्या कर रहे हैं, तो इट इज़ नॉट recommended, please don't try this at home चलो ताज दाबा, आज की शाम ताज दाबा के नाम। तो आज का लंच फिर से वही सेम होटल में, लेकिन उनका ब्रांच है सामने। उन लोग उस तरफ थे, जाते समय उस तरफ ब्रेकफास्ट किए, अभी आते समय इधर का होटल सेम, ताज दोनों सेम। ये भी खाना उधर से आया बोला कि उधर नहीं है, तो खाना आज का ये रहा। ये लोग शुरू भी कर दिए, बुक कर लो यार। ये क्या है, मस्त खाना टेस्टी है खाना, लेकिन तो ये जल्दी ख़त्म करके अपन लग सकते हैं, अपन 3 बजे तक घर पे अपन 3 बजे तक आराम से। तुम लोग के बाद मैं पहुंच जाऊंगा। मैं तो तुम्हारे एक घंटे बाद पहुंचूंगा तुम्हारे पर जल्दी से ख़त्म कर। घर जाके फिर बोलेगा चलिए। They both are signing out. We will see you again in the next video. Until next time. मैं घर जाके बाय बोलेगा। Alright, I reached finally home. Done with the Bidar ride, Bidar foot ride, and I'm signing off. Until next time. What happened, bhai? इतना प्यार मेरे पे, इतना प्यार 40 मिनट से वेट कर रहे हैं। I love you too, guys. I love you too.